नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपको दिखाने वाला हूं कि आप वॉशर में प्रोग्राम को कैसे रोक सकते हैं। तो अगर आप प्रोग्राम को रोकना चाहते हैं और आपका डिवाइस अभी चल रहा है तो बस इस बटन पर क्लिक करें। इसके बाद आप प्रोग्राम रोक दिया जाएगा। और अगर आपके पास पानी नहीं है तो आप अपने दरवाजे खोल सकते हैं और कुछ जोड़ या हटा सकते हैं। बस इतना ही। देखने के लिए धन्यवाद। हमें लाइक करें, सिफारिश करें और अलविदा।